तो हेलो गाइस, कैसे हो? आई होप सब अच्छे होंगे। तो देख सकते हो पीछे हमारा खंडर है। तो गाइस ये पहले गांव हुआ करता था और अभी खंडर में बदल गया है। देख सकते हो, अंदर दिखाने चलते हैं। तो देख सकते हो अंदर कुछ ऐसा कमरे जैसा है, देख सकते हो, ये देख सकते हो। और गाइस हम अभी किले की ओर जा रहे हैं, बड़ा किला है वहाँ पे जा रहे हैं। ये तो पूरा खंडर ही बन चुका है गांव पूरा, देख सकते हो। इसकी स्टोरी तो हमें नहीं पता। गाइस ये पूरा ग्राउंड है, देख सकते हो। ओ देख सकते हो गाइस पूरा चीची जमला जाली गंदा। गाइस आवाज आ रहा, पता नहीं गाइस ये कैसा है गाँव। देख सकते हो अंदर गाइस चीची जमड़े हैं, हाथी जा रहे हैं गाइस। देख सकते हो ये पूरा गाइस, अच्छा गाइस देख सकते हो ये पूरा गाइस डाले वाला। गाइस देख सकते हो ये पूरा गांव खंडर बन चुका है, देख सकते हो। तो गाइस देख सकते हो ये पूरा गांव ये इसको क्या बोलो अब, इसको देख सकते हो ये ब्लॉगिंग शूट कर रहा है, इसको क्या आता है अब। गाइस देख सकते हो ये, गाइस देख सकते हो यहाँ पे। तो चलो गाइस वहाँ पे चलते हैं गाइस। तो चलो गाइस देख सकते हो ये पूरा दोनों आगे आ रहे हैं, देख सकते हो गाइस। राइट देख सकते हो ये इससे पहले जमाने में इतने घर बड़े हुआ करते थे, वो तिजोरी जैसा है वहाँ पे कुछ, वो हमारा गांव है, देख सकते हो। अंदर कुछ ऐसा है, इतना बड़ा घर है, वहाँ से उतना, इसमें 2-3 सेक्शन है गाइस। बॉयज तो चलो गाइस, ओ भाई साहब व्यू देखो गाइस। दो तीन रील भी बना लेते हैं यहाँ पे, देख सकते हो। ये है देख सकते हो गाइस यहाँ पे कुछ हो भी सकता है, लेकिन गाइस ये छोटा है कुछ घर। गाइस वहाँ पे तिजोरी जैसा कुछ बना हुआ है, यहाँ टोट के भी कुछ ऐसा हुआ है, देख सकते हो गाइस। यहाँ पे पूरा गांव था पहले, खंडर बन चुका है पूरा, देख सकते हो। ये इंसान जैसा कुछ है ऐसा, यहाँ पे पहले युद्ध हुआ करता था पूरा, देख सकते हो। यहाँ पे खड़े हुआ करते थे, ऊपर भी जाएंगे यहाँ पे। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पे कुछ देख सकते हो। ये खंडर नहीं बना, पता नहीं क्या है, ये भी देख सकते हो। अंदर चलते हैं गाइस, पूरा भूतिया टाइप लग रहा है। यहाँ पे कुछ बना हुआ है, देख सकते हो। ये गाइस पूरी छत गिरने वाली है, ऐसा कुछ लग रहा है। अंदर देख सकते हो गाइस, देख सकते हो अंदर पूरा। चलो भाई ऊपर पहुंच चुके हैं, यहाँ पे कुछ टूटने जैसा ही है, यहाँ पे टूट चुका है। ये पूरी छत नीचे चली गई, देख सकते हो। पूरा गाँव इंडिया क्या पता कहाँ चला गया।
उसे इधर पूरा पेड़ हो चुका है गांव में, देख सकते हो पूरा। आज देख सकते हो यहाँ पे पूरा गांव है। ये मेरा छोटा भाई है, देख सकते हो। तो आज हम चल रहे हैं नीचे, देख सकते हो। आज देख सकते हो पूरा। आवेश आवेश गाइस देख सकते हो यहाँ पे पूरा खंडर बन चुका है। देख सकते हो अंदर गाइस यहाँ पे भी है खंडर। अंदर जाने का रास्ता है, लेकिन गाइस अंदर नहीं जा सकते गाइस। हम चल रहे हैं आगे और इंटरेस्टिंग होने वाली है। आगे देख सकते हो वहाँ पे गाइस पूरा ये खंडर ही है, खंडर ही खंडर है। यहाँ पे कुछ अमेजिंग है गाइस, देख सकते हो गाइस, देख सकते हो यहाँ पे अंदर पूरा चला जाए गया। इधर चलते हैं, चलो चलते नीचे जल्दी अंदर भी है रास्ता। पूरा कैसा है पूरा स्ट्रक्चर कैसा है पता नहीं चल रहा है इसका। देख सकते हो अंदर कुछ है ऐसा स्ट्रक्चर, युद्ध के लिए होगा पहले। तो गाइस ये देख सकते हो यहाँ पे हम चल रहे हैं वापस घर। यहाँ पे देख सकते हो पूरा तो गाइस हम चल रहे हैं नीचे। तो गाइस तो हम थोड़ा सा खा के चल रहे हैं घर। तो बाय।